मॉर्निंग गाइस, आज है संडे और आज हम अपने एंजॉय करने के लिए सबसे पहले अपनी लाल परी को सर्विस कराएंगे। फिर उसके बाद हम कहीं घूमने चलते हैं। घूमने जहाँ चलेंगे मैं आपको बताऊंगा हम कहाँ जा रहे हैं घूमने। तो लेट्स गो, मेरे साथ चलिए घूमने। हमने अपनी सर्विस करवाना स्टार्ट कर दिया है। ये भैया ने फ़िल्टर निकाला है फ्रेंड्स। पूरे के पूरे 2 महीने बाद फ़िल्टर चेंज। देखो कितना ख़राब हो चुका है फ़िल्टर। और अपाची में फ़िल्टर इतना ज़्यादा ख़राब हो चुका है। हम इसको भी नया चेंज करवाएंगे अपने फ़िल्टर को। एयर फ़िल्टर कहते हैं जिसे अपने अपाची लाल परी का। ये भैया ने आगे का सॉकर खोलने के लिए स्टार्ट कर दिया क्योंकि सॉकर भी एक लीक कर रहा था फ्रेंड्स हमारे लाल परी का। अब हम भैया से बोल के हम सॉकर भी अपना दोबारा से फिल कराएंगे जिससे कि हमारे आगे वाले सॉकर भी सही हो जाएं। एक ही ख़राब हुआ था बस। भैया से खोल रहे हैं। भैया जब तक खोलते हैं तब तक आप थोड़ा वेट करें। भैया ने बिल्कुल अलग कर दिया चाहते। अब सॉकर के ऊपर का बोल्ट खोल के देखते हैं। हम भी आज पहली बार देख रहे हैं कि सॉकर के अंदर होते इतनी बड़ी स्प्रिंग और ऑयल। सॉकर को ऑयल भैया इकट्ठा कर रहे हैं और स्प्रिंग इतनी बड़ी स्प्रिंग अब देखते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब भैया शायद इसका ऑयल भी निकालेंगे। शायद सॉकर के अंदर जो ऑयल होता है उसको भी निकालेंगे। जैसे वो ऑयल निकालते हैं फिर हम देखते हैं आगे का प्रोसेस कि भैया और क्या करते हैं। बिल्कुल सही बोला हमने भैया। देखिए पिचकारी चला के सॉकर का ऑयल निकाल रहे हैं। देखिए आगरा ही हो गया। ये तो आगरा है ना, उस नंबर को देख। टाइम पे काम हो जाए कोई आदमी होता है। भैया सॉकर की सील लेके आ चुके हैं। अब ये देखिए दोबारा से फिट कर रहे हैं सॉकर को सील आने के बाद, जिससे कि सॉकर अब लीक ना करे। जहाँ से भी सील ख़राब हो गया तो वो वाला। चलिए गैस देखते हैं भैया और क्या करते हैं। हमारी बस बाइक को जल्दी से अच्छा करते हैं क्योंकि मैं भैया से फर्स्ट टाइम सर्विस करा रहा हूँ। मुझे नहीं पता है कैसे करेंगे बट आई होप कि अच्छी ही कर रहे हैं। सॉकर सेट कर लिया गाड़ी का। शायद अब भैया हमारे बाइक में ऑयल डालेंगे। हाँ, अब हम अपनी बाइक के लिए कैस्टर ऑयल डलवा रहे हैं। हमारी बाइक में पता है गैस एक स्पेशल चीज़ है जो कि अपाची 4V में है। उसमें 1200 ml ऑयल डलता है उसमें। और अपाची में और बाइक्स में 1 लीटर या 900 ग्राम ऑयल है। इसमें 1200 ग्राम ऑयल डलता है। प्रॉपर ऑयल डल चुका है, फाइनल हो चुका है। अब हमारी बाइक भी धुल के तैयार हो चुकी है। देखिए गाइस भैया इसे धुल रहे हैं। धुलाई होगी अच्छे अच्छे से। अब हमारी लाल परी बिल्कुल चमकने वाली है। उसके बाद अब हम इसकी राइड लेंगे। आई होप अच्छी चलेगी क्योंकि काफ़ी दिक्कत दे रही थी चलने में। चलते चलते बंद भी हो रही थी। और तब तक आप भैया इस बाइक को धुल के साफ़ करके बिल्कुल चमका देते हैं नए जैसी करें। तब तक आप प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं भी चाहता हूँ कि आप लोग सपोर्ट करें मुझे। और देखिए भैया धुल रहे हैं इसे अच्छे से। सब जगह से धुलवाऊँगा मैं भैया से इसे।
इसीलिए चमका देना एकदम चमक, बहुत दिनों से धुली भी नहीं है। ये बात आपको हकीकत बताऊं, ये पर कराएगा उनसे ही। हाँ बड़ी प्रॉब्लम है, और जो फ्री में करानी है सर्विस तो शाहरुख भाई से ही कराते हैं। 100 रुपये लेंगे और काम टर्न करके देंगे। 150 रुपये लेते हैं, 100 रुपये लेते हैं आगरा में वो, और धुलाई के साथ लेते हैं 120 रुपये 130 रुपये। इतना सॉलिड काम करते हैं तो वो तो करेंगे ही करेंगे। गाइस लाल परी हमारी अब थोड़ी रेडी है, उसको हम पॉलिश करवाते हैं। पॉलिश कराने के बाद बिल्कुल चमक चुकी है हमारी बाइक। अब हम इसके लिए राइड लेने के लिए तैयार हैं। चलिए हम राइड लेते हैं।